हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। मैं जय, वेलकम टू हार्ट सिटी पॉइंट। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने जारी किया जूनियर असिस्टेंट का रिजल्ट। मतलब उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग जब जागता है तो जाग ही जाता है, सो जाता है तो कोई नोटिस ही ना आती है 1 महीने तक की। तो देखते हैं इसमें क्या रिजल्ट है और किस चीज़ का जारी किया गया। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, पिकअप भवन, तीर्थीतल, गोमती नगर, लखनऊ। ठीक है। आयोग के विज्ञापन संख्या 4, परीक्षा 2019, कनिष्ठ सहायक मतलब जूनियर असिस्टेंट का जो एग्ज़ाम हुआ था उसका रिजल्ट यहाँ जारी किया गया है। तो उसके बारे में फुल डिटेल देखते हैं क्या है। प्रतियोगात्मक परीक्षा 2019 के अंतर्गत विभिन्न विभागों में कनिष्ठ सहायक के कुल रिक्त पद 1403 पदों पर चयन हेतु संपन्न लिखित परीक्षा के आधार पर चयन के द्वितीय चरण के अंतर्गत टंकण परीक्षा हिंदी एवं अंग्रेजी, मतलब इसमें जो टंकण परीक्षा होनी थी हिंदी एवं अंग्रेजी दोनों में होनी थी, हेतु आहर्त पाए गए 13,954 अभ्यर्थी। मतलब टोटल जो पास आउट हुए थे, लिखित परीक्षा जो हुई थी उसमें 13,954 अभ्यर्थी को पास आउट किया गया था। अभ्यर्थियों की टंकण परीक्षा राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान अलीगंज, लखनऊ केंद्र पर दिनांक 23/6/2021 से 29/7/2021 के मध्य निर्धारित क्रमानुसार आयोजित की गई थी। आयोग की बैठक 29/12/2021 में लिए गए निर्णय एवं गोपन अनुभाग के पत्र दिनांक 30/12/2021 द्वारा संसूचित सूची संलग्न के अनुसार उक्त हिंदी एवं अंग्रेजी टंकण परीक्षा के आधार पर 6,405 अभ्यर्थी सफल रहे। उल्लेखनीय है कि उक्त के रिक्त एक अभ्यर्थी की टंकण परीक्षा का परिणाम बी विद होल्ड श्रेणी में रखा गया है, जिसका परिणाम अंतिम चरण आयोग के निर्णय के अधीन होगा। मतलब यहाँ पे एक स्टूडेंट का विद हेल्ड रख दिया गया है और इसका जो परिणाम होगा वो आयोग के अधीन होगा। टंकण परीक्षाओं में 3,360 अभ्यर्थी असफल रहे और 4,188 अभ्यर्थी अनुपस्थित रहे। चयन प्रक्रिया के अंतर्गत द्वितीय चरण की संपन्न हिंदी एवं अंग्रेजी टंकण परीक्षा में सफल पाए गए उक्त 6,405 अभ्यर्थियों का परिणाम एवं एक विद होल्ड हेल्ड अभ्यर्थी की सूची को एटत द्वारा प्रकाशित किया जाता है। इन अभ्यर्थियों की आहर्ता अभिलेखादि परीक्षण कार्यक्रम के संबंध में आयोग की वेबसाइट upSSC-government.in पर सूचना पृथक से प्रकाशित की जाएगी। तो यहाँ पे जो 6,405 अभ्यर्थी जो इनका परिणाम है ये यहाँ पे कुछ दिया गया है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, जहाँ से आप अपने रिजल्ट को देख पाएंगे। यहाँ पे बात करते हैं उत्तर प्रदेश लेखपाल की, तो इसकी वैकेंसी के संबंध में अभी कोई जानकारी आयोग की तरफ से जारी नहीं की गई है। उम्मीद है कि जल्दी से जल्दी आयोग इसके संबंध में कोई जानकारी या फिर नोटिफिकेशन लेकर आए। ठीक है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से संबंधित सभी अपडेट सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और इस चैनल पर आपको करंट अफेयर के टॉपिक वाइज वीडियो, मतलब 2021 1 जनवरी 2021 से दिसंबर 2021 तक के टॉपिक वाइज वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।